क्या आपने कभी सोचा है कि स्नोरिंग का इलाज डेंटिस्ट के पास भी हो सकता है? सोते वक्त जब बॉडी रिलैक्स करती है तो टंग और जॉ भी पीछे चले जाते हैं एंड रिजल्टेंट एयरवे नैरो हो जाता है और उसी के वजह से स्नोरिंग स्टार्ट हो जाती है। वी एज अ डेंटिस्ट एक स्पेशल डिवाइस बनाते हैं, मैंडिबुलर एडवांसमेंट डिवाइस, जो कि लोअर जॉ को आगे बढ़ा के रखता है, एयरवे को ओपन करता है। इससे स्नोरिंग रिड्यूस हो जाती है। हर केस के लिए नहीं, सीवियर स्लीप एपनिया में स्पेशलिस्ट की जरूरत पड़ती है, लेकिन माइल्ड टू मॉडरेट केसेस में ये गेम चेंजर है। फॉलो अस फॉर मोर सच इनसाइट्स।